और अब तुम ज्यादती कर रही हो बेटा। जब शाजिल कह रहे हैं कि शहाब का कत्ल सुफियान ने किया है, तो फिर सुल्तान को किस बात की सजा दे रहे? उसे रिहा होने दो बेटा। नहीं अम्मी, कभी नहीं। वो मेरे अब्बा का कातिल है। मैं उसे कभी माफ नहीं करूंगी। और अगर आइंदा आपने ऐसी कोई बात की तो खुदा की कसम मैं अपनी जान ले लूंगी। ये तो जुल्म है बेटा। शाजिल की तरफ देखो, उसने अपने सगे भाई को मारकर तुमसे किया हुआ वादा पूरा किया है, शहाब के खून का बदला ले लिया है। तुम भी सब कुछ भूल के आगे बढ़ो बेटा। अम्मी, आप तो बेटे की मोहब्बत में सब कुछ ही भूल गई। कुछ भी याद नहीं है आपको? पूरा मम्मी मेरी वकालत नहीं कर रही, वो सिर्फ सच्चाई बयान कर रही हैं। सच्चाई की बात ना करना तुम। शाजिल सुल्तान खान, जिसकी शुरुआत तुमने मुझ तक पहुंचने के लिए, मुझे पाने के लिए एक झूठ से की थी, जबकि तुम जानते थे कि तुम्हारे घर वाले मुझे कभी कबूल नहीं करेंगे। लेकिन फिर भी तुम बस जिद रहे, तुम पीछे आते रहे। मैंने कितना मना किया था, कितना रोका था, कितना समझाया तुम्हें कि मत आओ मेरे पीछे, चले जाओ मुझसे दूर, मगर नहीं, तुम नहीं रुके। और मैं कितनी बेवकूफ थी कि मैं तुम्हारे साथ साथ चलती रही। तुम्हारी मोहब्बत में मुझे कुछ नजर ही नहीं आया। मुझे अपने अब्बा का प्यार, उनकी इज्जत, उनका वकार कुछ नहीं दिखा। और देखो उसका नतीजा क्या निकला। मेरा सब कुछ छिन गया शाजिल। मेरे अब्बा चले गए। मेरे अब्बा मेरे पास नहीं है अब शाजिल। काश मैं उनसे इज्जत ना करती। इसलिए सच्चाई की बात तुम मत करना, क्योंकि जब तराजू में तोला जाएगा ना, तो पता है अब्बा के कत्ल का बोझ सबसे ज्यादा किसके हिस्से में आएगा? मेरे और फिर तुम्हारे। सिर्फ तुम्हारे। खुरम, एक बार ठंडे दिमाग से मेरी बात सुन लो। अम्मी, काश ये मेरी बात सुन लेता एक बार, तो आपको पता है आज क्या होता? आज अब्बा जिंदा होते। मोहब्बत के नाम पर अब्बा नफरत का शिकार ना हुए होते। वो मेरी मोहब्बत के लिए इन जालिमों के घर ना जाते। आज मेरी फरहाद से शादी हो गई होती और मेरे अब्बा यहाँ मेरे साथ बैठे होते, बातें कर रहे होते। इस घर के हर कोने से उनकी आवाज आ रही होती, आवाज गूंज रही होती, खुश होते। इस वक्त खुद को मुर्दा नहीं बल्कि जिंदा समझ रहे होते। तुमने सब उजाड़ दिया शाजिल सुल्तान खान, सब बर्बाद कर दिया। उसके लिए मैं तुम्हें तो क्या, कभी खुद को भी माफ नहीं करूंगी। कभी माफ नहीं करूंगी। खुरम,